ਗੱਡੀ ਹੈਗੀ ਟੋਯੋਟਾ ਹਾਈਐਸ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਟੈਂਸ਼ਨਰ ਦੀ ਸਾਊਂਡ ਆਉਂਦੀ है, बेल्ट बहुत लूज कर देता है बार बार। कस्टमर की कंप्लेन है, गड्डी साउंड कर दी है, देखो ठीक है। टेंशनर बिल्कुल ख़राब हो गया, मतलब स्प्रिंग टूट गया, फ़र्क हो गया। अब ओरिजिनल पावेंगे टोयोटा का, ठीक है तो गड्डी बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी। तुहानू इंशाल्लाह इसका साउंड भी चेक करावांगे, फिर चेक करिया देखो बिल्कुल कैसा स्मूथ है। लेकिन यह वाला है फ़र्क हो गया, दैट्स इट।